बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हैं? आज एक नई वीडियो के साथ सेंट्रो कार, ये मिसिंग कार ही है, इसकी ट्यूनिंग करने लगे हैं। ये देखें, पिक का इशू आ रहा है तो मिसिंग कर रही है, वाइब्रेट कर रही है। आपको बताएंगे इसकी ट्यूनिंग करके मुकम्मल। वीडियो एंड तक देखना, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ताकि आपको हर तरह की वीडियो मिलती रहेंगी, और बेल आइकन दबा के रखना, तो हमारे साथ रहना। हेलो, सही तो क्लोज करके आना चाहिए। ठीक है, थोड़ा नज़दीक करो, नज़दीक करो। डील कर यार, दोनों डील इकट्ठे होने बदल दे। दूसरा भी करो। स्टॉप करो। सही, इधर उतार दे गाड़ी। देखिए, किसी ने तार से बांधा हुआ है। ये क्या किया कोई समझ, चेक करते हैं। खोलने बना रहे हैं ना, स्टॉप ना करें। हाँ, हेलमेट करा है, करो ना जनाब। 20 की स्पीड से ऊपर नहीं जा रही है। देखें, बिल्कुल पिक नहीं ले रही, बिल्कुल।
देखा ये वापसी नहीं आ रही है, इसकी वापसी ख़राब है। बंद करो जी गाड़ी, बंद करो। ठीक है जी, बंद करो गाड़ी। ये पंप इसका ख़राब है, ये फ्यूल पंप देखिए हैं जी, ये डाल रहे हैं जी। आप निकालें जी, इसको निकालें। ये देखिए बिल्कुल बंद है, ये देखो, ये देखो, ये गाड़ी सेंट्रो कार, ये देखो, ये देखें। अब इसमें ये डाल रहे हैं। स्टार्ट करें, बिस्मिल्लाह करें जी। करें जी स्टार्ट। माशाल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह इसकी ट्यूनिंग की है, फ्यूल पंप चेंज किया है, स्टार्टर मुकम्मल ट्यूनिंग की है इसकी, और गाड़ी A1 होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, ढेर सारी दुआओं के साथ। अल्लाह ताला आपका आमीन नासिर हो, अल्लाह ताला आपको ढेर सारी खुशियाँ नसीब फरमाए। अल्लाह।